हेलो हाय फ्रेंड गुड मॉर्निंग जय जगन्नाथ मु प्रीतिस्मिता मोर चैनल को आपण मानक स्वागत करुच्ची। आज सकाळू श्रेया ना से पटे टॉयलेट करी आसिकी एपटे आसी तलू न जाई सेठी टॉयलेट करिकिना आसिकी एठी छिड़ा हेकी डाकुची मु बाहर मु आ पापा बाहर थिलु आसिकी देखला को एठी छिड़ा हेकी डाकुची जेते सारा थिला पिलो कवर बेडशीट तापरे सबू सारा धोया को पड़िबो नहीं के मेसीन ने सब जिते बेडसीट सब अपरिष्कार होता सब को नहीं मेसीन ने पकईदेली से तार वाश हो मु उठला बेलू मो हजबैंड ओल्ले सारे पचारे फूल भी तोल दे झीर खाइबा भी छड़े दे चा भी बनई पी केते सारा काम निजे निजे कर एते शाग होइछि ननेले शाग माने रुसी जिवे मु तोल दिए टिके शाग की ब्रेकफास्ट मु पराटा बन पोटल आलू भजा ब्रेकफास्ट करनी आ यस परोटा करछ पराटा भल पाओ माछ हाथटा कर पार्टी किंतु से अच्छी खाइबा अच्छी ढोकुनी जो भी पोजिशन से था बहुत गरम अच्छी जे भजा भई हटबट रे भाजी ना काटी भाजी आसले बोधे पखाड़ खाइबे पखाड़ अच्छी बिस्कुट खाइके आछन पखाड़ अच्छी कौन सांगे बो कौन खाइबे खाइबा कौन अच्छी शाग भाजी भी शाग भाजी तो हाँ शाग तो तोड़ के रखी भाज देबे मोर तो पूजा भी एबे गाधुआ पूजा सब सरी गला मुझे ब्रेकफास्ट करछि देखो सेम ब्रेकफास्ट मोर भी अच्छे निद भी कुछ समय रास्ता को खुशी लगे नुआ जगह जगार के देखनी से तो बोले ये रुए हाँ तो प्लेट और स्पून दिए जे तो एकाथरे बाड़ी दिए से खाओ तारा गोड़ी तू लेडी कृष्ण बुझलु कि माटी खा हाँ कर तो पृथ्वी देखा कला भी लेके देखिली झगड़ा करियो हमें करियो कौन से तो अननोन नहीं आड़े कौन है वीडियो करी को केडर पत्थर हाथ माने बोल हेरा को टेक उठेव बाबू केत समय करी गोटे मिनिट लाइन हमें टिके जीरा एबे आसीतिलु मो टिके थ्रेडिंग भी करबार थिला हमें तो फेर एटा तो मेला कर देला दे परो पेला ए ग्लास अछि जाले मु लेंग बन के दिले ठी मते हेडरे ढाबले केते मिठा है हां रोल तो बनीगला जी मो हजबैंड को सरप्राइज देवी चलतु चिन चिन
टेस्ट केमती अच्छी कह पखाड़ भात को मिक्सर आलू दला अचानक तुम आइडिया यहाँ खाइबा नहीं खाई दियो मो श्रेया तो एवं शोई पड़ानी मुझे वीडियो एंड कर जय जगन्नाथ।